home, we should have also been taught that charity probably can be extended beyond our homes. Keep your house clean, keep your bedroom clean, keep your kitchen clean, wash your utensils. We were taught everything, but keep your society clean, keep your country clean, don't litter. It was not very well taught to us. Like Sri Amitabh Bachchanji just said that cleanliness is next to godliness. Well, it's so true. Swachh Bharat, Swasth Bharat. I think each and every one of us in some way should contribute, and every little contribution can really work and get this country to another level. And I think, what do I do to contribute for something like this? I'd say growing up I was a slob, you know. I was really lazy and hated having shower and things like that, you know. And I'm a really dirty person, you know. So my parents were fed up. And honestly, nothing good ever happened in my life during that phase. I'd be very honest, you know. I never made friends, no opportunities came my way. And then I read a lot about elements and composition, energies, and then I came across this fact that energies are of three types, sattva, tamas, and rajas, you know. So the most superior type is sattva, and that is all about cleanliness, truth, anything which is beautiful in life, artistic. So it starts with a beautiful environment, and that is what Lakshmi is about. You can only attract Lakshmi. It has been given a human form to make it easier for people, simple-minded people like us. But eventually, Lakshmi is an energy which you can only attract if you have, you know, sattvic energy. So if you have clean environment, you have that energy. If you have that energy, you have clean environment. It's vice versa. So I think ever since I used these techniques in my life changed. So now I love to have shower. I love to keep my environment clean. And I make sure I never litter. I mean, I swear to God, I must have not littered for the past 12 years. Wow. Yeah. Very nice. It's not the most convenient thing. Every time you eat an apple, you tuck it in your pocket. You have a sandwich, you push it in your big Dior bag. You do anything which you don't litter. And to avoid that, you have to make small adjustments. Then it's all about habit. But you can culminate about, you can go about making good habits. And I request everyone that, we can, if not for, just not just country, this earth is ours, And if we have good environment around us, it's going to benefit us. And how Mr. Bachchan said, saaf Bharat, samriddh Bharat, so hum usme vishwas karte hain aur sabka bahut bahut dhanyawad. Thank you. Can I request? I would just request you to remain on stage. I'd also like the other two actors to please join Kangana. And I would like to call Mr. Anil Murarka on stage, who's actually put this beautiful film together. Anilji, please, can you join us on stage, please? Anilji, why don't you just say a few lines? Me. दोस्तों माइक दिया आदित्य ने भी कुछ बोलने के लिए. I'll rather speak in Hindi if you all permit me. Well, ये सफाई किसी ने मुझे कहा just about a week back कि यार आपने कुछ short films बनाई हैं स्वच्छ भारत को लेकर क्यों सोचा आपने? Trust me, वहाँ कुछ दिलों के तार जुड़े हुए हैं. जैसे अभी कंगना जी ने कहा, उन्होंने 12 साल से कुछ लिटर नहीं किया, बट मैं बिल्कुल निष्खौफ यहाँ बोल रहा हूँ कि मैंने कुछ गंदगी 2 साल पहले भी की थी. वी वेर ऑन दी पूना एक्सप्रेस हाईवे, आई वाज ड्राइविंग द कार. कुछ थोड़ी दूर पे जाके मेरा बेटा मेरे बिल्कुल बाजू में बैठा था. पापा, कैन यू टेक अ यू टर्न प्लीज? यार, व्हाट आउट ऑफ द ब्लू आर यू टेलिंग मी टू टेक अ यू टर्न हियर? काफ़ी लंबा है दोस्त, वापस घूमना. नहीं नहीं पापा, आप यू टर्न लीजिए. ठीक है, यू टर्न लिया, क्योंकि बच्चों के आगे तो सब कुछ, इट्स लाइक यू गाइस आर द पावर हाउस, द यूथ इज द पावर हाउस टुडे. मैंने यू टर्न लिया गाड़ी का,
उसने वापस गाड़ी जब मोड़ी गाड़ी लेके मैं वापस आगे बढ़ा उसने गाड़ी कहीं रुकवाई इधर से उधर कार मैंने खुद वहाँ पे के केले का छिलका फेंका था वो उसको उठाता है और उसको अपनी गाड़ी में लेके गाड़ी में एक मैंने डिस्पोजेबल बैग रखी है उसमें डाल देता हूँ मैंने कहा आउट ऑफ क्यूरियोसिटी मतलब बेटा ये करके क्या हासिल कर लोगे और कितनी गंदगी बाहर बट स्टिल इंसिस्टेड पापा गंदगी कम से कम हम नहीं करें लेट अस एंश्योर दैट वी डोंट लिटर लेट पीपल डू इट बट ग्रेजुअली वी विल सी अ इंडिया वेयर वी बीन टॉकिंग अबाउट इंडिया एज अ सोने की चिड़िया यस वी ड्रीम ऑफ दैट इन द इयर्स टू कम मॉडल साइंस हमको बचपन से ही क्लीनिनेस उन सब्जेक्ट्स में सिखाया जाता है लेकिन अब बात ऐसे है कि आपके भी बच्चे होंगे तो अगर बच्चा कुछ करता नहीं है एक बार बोलेंगे दो बार बोलेंगे तीन बार बोलेंगे जब तक वो करता नहीं है तब तक हम बोलते जाएंगे उसके बाद फटके मिलेंगे है ना मार मिलेगी बट यू मेक श्योर कि वो बच्चा वो चीज़ करे आजकल के बच्चे थोड़े अलग हैं लेकिन फिर भी हम कोशिश करते हैं तो इस तरीके से अगर हमारे सिस्टम में ऐसे कुछ रूल्स आ जाएं जिसके वजह से जैसे अभी बोला गया कि ओमकार ने कहा कि हम जब हमारी हमारा देश छोड़ के दूसरे देश में जाते हैं तो एक डर सा रहता है कि अगर हम वो देश को लिटर करें वहाँ कुछ फेंके तो फाइन आ जाएगा फाइन्स या कोई रूल्स रेगुलेशंस एजुकेशन अगर ये एजुकेशन हर एक इंसान को लड़की लड़का सबको लोअर से छोटे लेवल से लेके ऊपर के लेवल तक अगर सबको मिले तो डेफिनेटली बहुत चेंजेस आएंगे हमारे देश में जैसे आप कह रहे हैं हमारे वर्कर्स जो हैं एजुकेशन इज़ अ मस्ट उनको सिखाना बहुत ज़रूरी है कि जो आप कर रहे हो सही नहीं कर रहे हो क्योंकि आप अगर ये नहीं करोगे आप अगर स्वच्छता बरकरार नहीं रखोगे तो लक्ष्मी यस लक्ष्मी लेकिन उससे पहले डिजीजेज हमारी जो हेल्थ है मैं अभी 10-15 दिन बोलना तो नहीं चाहिए लेकिन आउट ऑफ इंडिया शूटिंग कर रही थी जैसे ही मैं इंडिया बॉम्बे जब तक वहाँ थी मैं ठीक थी जैसे ही लैंड हो गई अलग सा एक फीलिंग आता है इन द एयर यू जस्ट फील दैट पता नहीं वहाँ एयर इतना प्योर था यहाँ इतना पोल्यूशन क्यों है Everything starts at a basic level. अगर हम सब लोग ये सोचेंगे कि इतनी बड़ी चीज़ है कहाँ से शुरुआत करें तो वो कभी भी नहीं होगा और कहीं भी नहीं होगा अगर हम सब ये सोचें कि ये होगा तो ये हर जगह से छोटे तरीके से ये हो सकता है एंड आई एम श्योर आज नहीं 2 साल 5 साल 10 साल 15 साल वक्त लगेगा लेकिन ये ज़रूर होगा वर्कर्स से लेके मासेस से लेके क्लासेस तक होगा और होना ही चाहिए इफ यू वांट टू सी योर कंट्री एज अ सुपर पावर कमना हियर स्ट्रेट इफ यू कैन सी मी नहीं मैं पहले आपके प्रश्न का जवाब दूंगी जैसे ईशा जी ने कहा उनसे सहमत करती हूँ कि हम सभी को एग्जांपल जो है सेट करना पड़ेगा बच्चों को नेचुरली बात है बच्चे पढ़ाने से तो सीखते नहीं हैं उनके सामने जैसा आप व्यवहार करेंगे वो आपको बिल्कुल वैसे ही फॉलो करेंगे तो आई थिंक वही जिम्मेदारी